हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ओई नडियादी। और मैं हूं आप सबका होस्ट एंड दोस्त दीप राजपूत। फिर से आप सबका स्वागत है हमारे एक नए वीडियो में, जहां पर मैं दिखाने वाला हूं मेरे नए लैपटॉप का अनबॉक्सिंग। तो आओ चलो करते हैं इसको अनबॉक्स। तो स्टार्ट करते हैं इसके मॉडल से। ये मॉडल है डेल G15 5520 मॉडल है, और उसके साथ साथ हमें मिला है कॉम्बो ऑफर में लॉजिटेक का गेमिंग माउस एंड लॉजिटेक का गेमिंग कीबोर्ड। उसको भी हम साथ में अनबॉक्स करेंगे। तो आओ चलो करते हैं इसको भी अनबॉक्स। स्टार्ट करते हैं इसके माउस से। तो ये है लॉजिटेक का G402 हाइपरियन फ्यूरी गेमिंग माउस। तो चलो सबसे पहले इसको अनबॉक्स करते हैं। इसके साथ और कुछ है नहीं इसके अंदर, बस ये बॉक्स है। बॉक्स के अंदर कुछ है नहीं, एकदम गेमिंग माउस है। लॉजिटेक 402 इसका मॉडल नंबर है, और आप देख ही सकते हो कि माउस का डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी एकदम रफ एंड टफ है। ये देखो, इसका लुक एंड फील कुछ ऐसा दिया गया है, जहाँ पर आप देख सकते हो कि टोटल मिला के 8 कीज, हम बोल सकते हैं कि 8 कीज दी गई है, जहाँ पर एक व्हील में की है, 2 लेफ्ट एंड राइट की है, फिर एक है ये G8 और ये दूसरी की है G7, G5 और G4, और उसके साथ साथ एक यहाँ पर भी की दी गई है। वो टारगेट के लिए, शायद जब हम गेम खेलेंगे तब हमें पता चलेगा कि इसका एक्चुअल फंक्शन क्या है। बट अभी टोटल मिला के पूरे माउस पे 8 कीज दी गई है। जब गेम खेलेंगे तब पता चलेगा कि इसका एक्चुअल फंक्शन क्या है। इसकी ऑन प्राइस, अगर आपको प्राइस की बात करूँ तो ये है 2895 रुपीज़ इसकी MRP लिखी गई है, अगर आपको दिख सके तो। बट ये अराउंड 1800 रुपये में मुझे कुछ पड़ा है। ये प्रिंटेड प्राइस से थोड़ा 1000 रुपीज़ कम ही है। तो ये एक इसका गेमिंग माउस है। तो चलो करते हैं इसको साइड पे। अभी इसको मैं साइड पे रखता हूँ, और हम करते हैं दूसरा अनबॉक्सिंग, जो है हमारा कीबोर्ड। ये कीबोर्ड है लॉजिटेक का G213, और साइज में ये भी बहुत बड़ा है। तो आओ चलो इसको भी अनबॉक्स करते हैं। इसकी प्राइसिंग, चलो पहले इसकी प्राइसिंग बता देता हूँ कि इसकी प्राइसिंग पीछे लिखी गई है। लेट मी चेक। यस, इसकी प्राइसिंग है 4995, बट ये मुझे अप्रॉक्स 3900 रुपीज़ के अराउंड कुछ पड़ा है। 4000 के अप्रॉक्स ही पड़ा है, 5000 में नहीं पड़ा है। ये पूरा RGB है। यहाँ पर 16.8 मिलियन RGB लाइटिंग है इसमें। ओके, तो आओ चलो इसको हम अनबॉक्स करते हैं। तो बॉक्स के अंदर से हमें मिला है ये कीबोर्ड के साथ साथ कुछ यूज़र मैनुअल है, जो हम कभी पढ़ने वाले नहीं है। सब कुछ वैसे भी चाइनीज़ में लिखा है, इंग्लिश में लिखा है, हम पढ़ने वाले नहीं है। और इसके साथ साथ हमें एक ये स्टिकर मिलता है गेमिंग का। तो इसको करते हैं साइड पे, बॉक्स को करते हैं साइड पे, और ओपन करते हैं इसको। RGB है, इसको भी हम प्लग करके चेक करते हैं कि इसका कलर कैसा दिखता है, RGB मोड कैसा दिखता है। तो लेट मी शो यू। नए प्रोडक्ट को ओपन करने का कुछ मज़ा ही अलग है। ओके, तो बैक प्रोडक्ट करते हैं, बॉक्स प्रोडक्ट करते हैं, इसको करते हैं साइड पे कर देते हैं इसको। तो ये गया साइड पे, और ये रहा हमारा एक्चुअल कीबोर्ड। जो कुछ पहले वाला जो TVS का कीबोर्ड आता था ना, TVS गोल्ड, उसके जैसा कुछ लुक एंड फील है इसका। बट ये भी रफ एंड टफ है, गेमिंग कीबोर्ड है तो ये भी रफ एंड टफ ही है।
इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। तो इसको भी मैं प्लग करके दिखाता हूँ कि ये भी कैसा दिखता है। तो गाइस ये तो आपकी गेमिंग एक्सपीरियंस को कुछ अलग ही लेवल पे ले जाने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि आप देख सकते हो कि इसके ऊपर RGB मोड में लाइटिंग हो रही है। देखो आप अभी पिंक है, उसके बाद ये येलो हो रही है, ये ग्रीन हो गया, अगर आपको दिख सके तो राइट, इसमें ऑन ऑफ का स्विच है। उसके साथ साथ यहाँ पर जो मल्टी फंक्शनल कीबोर्ड है, यहाँ पर भी जी गेमिंग का बैजिंग, ये पूरा RGB है। अपने हिसाब से ये कलर चेंज कर रहा है। अभी तो मैंने एक्सप्लोर किया नहीं है कि इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। आई गेस वो तो हम जब कनेक्ट करेंगे, गेम खेलेंगे, तब जाके पता चलेगा कि इसमें क्या क्या हम कुछ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, या फिर इसको डिफ़ॉल्ट किसी एक कलर में भी रख सकते हैं कि नहीं रख सकते। ओके, तो फाइनली हम पहुंच गए अपने फाइनल प्रोडक्ट की तरफ। बट इससे पहले इसको मैं साइड पे कर देता हूँ ताकि हम इसको अनबॉक्स अच्छे से कर सकें। तो इन दोनों को मुझे साइड करना दो भी। ओके, तो फाइनली हम पहुंच गए अपने फाइनल प्रोडक्ट पे, जो है अपना लैपटॉप, गेमिंग लैपटॉप डेल G15 5520 मॉडल है ये। तो चलो आओ करते हैं इसको भी एक बॉक्स। तो सबसे पहले हम निकालते हैं। तो ये है इसका एक एडेप्टर। ओके, तो ये है इसका एक एडेप्टर, पावर एडेप्टर है जो 180 वॉट का है। ये बहुत ही इसका भी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। ये 180 वॉट का पावर एडेप्टर है। ओके, उसका पावर कोड है, इसके साथ इसका पावर कोड है। उसके अलावा हमारे पास ये अनोखी चीज़ है इस तरह से कि ये पुड़िया हर एक प्रोडक्ट में आपको मिलेगी, बट कभी ट्राई मत करना ये सस्ते में से को, मतलब पता नहीं क्या होगा आपके साथ। उसके साथ साथ ये है यूज़र मैनुअल, जो हम कभी पढ़ते ही हैं। तो इसको रखते हैं साइड पे, वापस अंदर डाल देते हैं। अभी निकाल रहे हैं हम अपना फाइनल प्रोडक्ट। ओके, so the beast is here. You can see the beast. Let me open it for you. Okay, so now you can see the beast here. The all new Dell G1555. So इसको भी करता हूँ ओपन। Oh, sorry. ओके, तो इसके भी साइड में रिमूव कर देते हैं। राइट, सो नाउ यू कैन सी दिस। ओके, सो हाउ बिग इज एक्चुअली जैसे ही मैंने इसको ओपन किया, इसने अपने आप खुद बूट कर लिया और स्टार्ट हो गया। पता नहीं, इसका एक फीचर है, जैसे ही आप ओपन करते हो ये ऑटोमेटिक बूट हो जाता है। शायद मुझे अंदर से सेटिंग में जाके चेंज करना पड़ेगा ताकि ये जब भी मैं ओपन करूँ ये ऑटोमेटिक ऑन ना हो जाए। अच्छा फीचर है, बट मुझे नहीं चाहिए अभी फिलहाल के लिए। ओके, सो नाउ यू कैन सी लाइट्स, ऑरेंज लाइट हियर। सो इट्स बैकलिट जो ऑरेंज में, जो बहुत ही कूल लग रही है। ओके, सो ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी इसकी भी बहुत ही बढ़िया है। इसके साथ साथ आपको मिलता है एक ऑक्स का इनपुट, यहाँ पर एक लैंड वायर का इनपुट यहाँ पर मिलेगा। पीछे आपको मिलेगा एक पावर का इनपुट मिलेगा, यहाँ पर एक HDMI मिलेगा, यहाँ पर एक सी टाइप का एक इनपुट मिलेगा और एक USB मिलेगा इसके इस तरफ। साइड में गेमिंग का बैजिंग है, G15 का G का बैजिंग है, और 2 USB पोर्ट यहाँ पर भी है। ओके, सामने की ओर आप देखोगे तो यहाँ पर ऊपर फ्रंट ग्रिल में स्पीकर मिल जाएगा, और ये है यहाँ पर आपको एक HD विजन का कैमरा मिल जाएगा। यहाँ पर RTX का बैजिंग और इंटेल Core i5 का बैजिंग मिल जाएगा। सो ये मॉडल है डेल G15 5520।
तो अगर इसके प्रोसेसर की बात करूँ तो इसके अंदर लगा हुआ है इंटेल का 12th जनरेशन i5 प्रोसेसर है, 12500H वाला प्रोसेसर है, और जो 12 कोर है, 16 थ्रेड है और 18 MB कैच है इसके अंदर, और इसका 4.50 गीगाहर्ट्ज तक का टर्बो सपोर्ट है इसके अंदर। ओके, इसकी जो स्क्रीन की बात करूँ तो ये 15.6 इंच का इसका स्क्रीन है, और ये डेल WPA स्क्रीन प्रोवाइड करता है, फुल HD स्क्रीन है और बहुत ही अच्छी मतलब पिक्चर क्वालिटी आपको प्रोवाइड करता है। ओके, अगर इसकी हार्ड डिस्क की बात करूँ तो इसके अंदर 512 GB का SSD लगा हुआ है, और अगर इसके रैम की बात करूँ तो इसमें लगा हुआ है DDR5 रैम है, जो ऑब्वियसली DDR4 का अपग्रेडेड वर्जन है, और इसमें आपको स्पीड और परफॉर्मेंस ज़्यादा मिलेगा DDR4 से। DDR5 16 GB का रैम लगा हुआ है, वो भी 4800 MHz का ड्यूअल चैनल का रैम है। इसी के साथ साथ हमें इसके साथ मिलता है Windows 11 का लाइफ टाइम लाइसेंस और मैकेफे का 15 मंथ्स का एंटीवायरस का लाइसेंस। इसी के साथ इसके अंदर आता है NVIDIA GeForce का RTX 3050 का ग्राफिक्स कार्ड, जो 4 GB का DDR6 ग्राफिक्स कार्ड है। इसकी कलर की बात करूँ तो ये है डार्क शेडो ग्रे, जो ना तो ब्लैक है ना तो प्योर ग्रे है, ये डार्क शेडो ग्रे है। इसकी बैटरी की बात करूँ तो इसमें 3 सेल बैटरी प्रोवाइडेड है। कंपनी क्लेम कर रही है कि आपको 6 आवर का बैटरी बैकअप मिलेगा। मुझे नहीं लगता कि अगर आप गेम खेलते हो तो 6 आवर का बैटरी बैकअप ये देगा। अगर आइडियल सिनेरियो में अगर आप कुछ नॉर्मल काम करते हो तो आपको शायद 6 घंटे का बैटरी बैकअप मिल जाए। तो यहाँ पर सिर्फ एक ही माइनस पॉइंट है, इनको अगर ये गेमिंग लैपटॉप है तो इसको थोड़ा बैटरी बैकअप थोड़ा ज़्यादा करना चाहिए था, बट अभी इसमें 3 सेल है तो क्या कर सकते हैं, और कोई ऑप्शन है नहीं। इसके अंदर 3 सेल बैटरी है, बट वो भी इंटीग्रेटेड बैटरी है, आप पीछे से कहीं से भी बैटरी निकाल नहीं सकते। तो यस, ये है अपना डेल G1555 का ओवरऑल रिव्यू। सो लास्ट बट नॉट लीस्ट, I would like to thank you some of the people who has helped me to choose this laptop. So ये basically लैपटॉप मैंने लिया है नडियाद क्रोमा स्टोर से, ओके, जहाँ पर मैं जब गया था तो मुझे कुछ लोगों ने हेल्प की थी जो पूरे सिलेक्शन प्रोसेस में और बाइंग प्रोसेस में, तो मैं उन सबको थैंक यू कहना चाहता हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल गुरप्रीत बंसल, जो एक लेडी है जिन्होंने 1-2 घंटा निकाल के मुझे पूरे लैपटॉप सारे लैपटॉप दिखाए थे, और सारे लैपटॉप में कौन सा लैपटॉप क्या कॉन्फ़िगरेशन के साथ है उन्होंने मुझे समझाया था, और कौन सा बेस्ट रहेगा आपके पर्पज़ के लिए तो उन्होंने मुझे समझाया था। तो गुरप्रीत, थैंक यू सो मच फॉर दैट। सेकेंड वन इज़ नितिन चौहान ने सारे फाइनेंशियली जो भी मेरे कन्फ्यूज़न थे कि कौन से बैंक के साथ जाना चाहिए, या कौन से बैंक से मुझे लो कॉस्ट EMI पड़ेगा, या फिर कहाँ पर मुझे कैशबैक ज़्यादा मिलेगा, तो नितिन चौहान ने मुझे वो सब समझाया था। तो नितिन चौहान, थैंक यू फॉर दैट। थर्ड पर्सन है जयेश परमार ने जब मैंने डिसाइड कर लिया था कि मुझे इस बैंक से फाइनेंस करना है या फिर इस बैंक से क्रेडिट कार्ड से मुझे लेना है, तो जयेश परमार ने मुझे हेल्प किया था उसको स्वाइप करके पूरा प्रोसेस, बाइंग प्रोसेस में जयेश परमार ने मुझे हेल्प किया था। तो जयेश परमार, थैंक यू सो मच फॉर दैट। द फोर्थ पर्सन है एहसान अली, जो पूरी टीम में मुझे लगता है कि वो यंगेस्ट बंदा है, वो सबसे छोटा है बट वो टेकी है, उसने ही मेरा पूरा लैपटॉप सेटअप किया है। तो थैंक यू एहसान अली फॉर दैट। द फिफ्थ पर्सन इज़ गुरु वाघेला। सो गुरु वाघेला ने मुझे सारे फ्लोर पे सबके साथ इंट्रोड्यूस करवाया था कि कौन बंदा क्या प्रोसेस करता है, कि कौन बंदा आपको किसके अंदर हेल्प करेगा। तो गुरु ने ही मुझे सबके साथ इंट्रोड्यूस करवाया था। तो थैंक यू सो मच गुरु फॉर दैट। एंड यस, ऑल द बेस्ट क्रोमा टीम, एंड यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब, एंड थैंक यू सो मच फॉर दिस सर्विस। थैंक यू। और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर करना, और हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि फ्यूचर में आपके लिए मैं ऐसे अच्छे वीडियो लाता रहूँ, और हमारी चैनल को सपोर्ट ज़रूर करना। तो चलो, इसी के साथ मैं आप सबको अलविदा कहता हूँ। मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक अपने और अपनी फैमिली का ख्याल रखो। टेक केयर एंड बाय।